ये हमारी गाड़ी है जी, ये देखें। ये देखें, इस गाड़ी में पूरी फैमिली डेथ हो गई है। नहीं नहीं ठीक है, बच्चे ले गए नहीं आए वे चार पिछली सीट पे बच्चे ट्रैक के वालदा और सीट सुन देखो यार चलते जाएं जी, रास्ता कोई नहीं यार, चलो चलते जाएं। जाते जाएं उस साइड का दरवाजा खुला है। हाँ ये खोला हुआ था कि वो घर वाले ना को राबता शाबता हुए ना फिर भेजना। 483 ये गाड़ी नंबर है जी, 483। इसमें पूरी फैमिली डेथ हो गई है, देख सकते हैं। और इस गाड़ी में हम लोगों ने लोगों को जगाया इसलिए बाकी लोग सेफ हैं। ये हमारी गाड़ी है 2445, देख सकते हैं ये हालात हैं। इतनी स्नो है, ये गाड़ी की छत है, कोई सामान कुछ भी नहीं है, खाली छत है। और ये इतनी स्नो है इधर। आदमी लोगों की जान है जा रही है।